हेलो दोस्तों, मैं आपका मेज़बान, आपका दोस्त डॉक्टर अकबर हुसैन साहिल। इस बार जो मैं टिप्स लेकर आया हूँ, बहुत ही शानदार टिप्स और रेमेडीज़ लेकर आया हूँ, जो छाती में बलगम जमा हो जाता है, सर्दी खांसी ज़ुकाम हो जाता है और उसकी वजह से हमारे कानों में किसी किसी को दिक्कत होने लगती है, सर में दर्द होने लगता है। तो आइए मैं इस रेमेडीज़ को आगे की तरफ लेकर चलता हूँ कि इस रेमेडीज़ को आप घर पर कैसे तैयार करेंगे। आप तुलसी के पत्ते लेंगे, 12 से 15 पत्ते लेंगे, उनको क्या करेंगे, खरड़ में पीस लेंगे। खरड़ में पीसने के बाद किसी छलनी में उसका रस निकाल लेंगे, ये फिर कपड़े में करने के बाद उसका रस निकाल लेंगे, उसका जूस निकाल लेंगे। और दूसरी चीज़ लेंगे आप, 1 उंगली के बराबर 3 इंच का अदरक का टुकड़ा लेंगे, उसको भी आप खरड़ में कुचल लेंगे, कूट लेंगे और उसके बाद किसी छलनी में उसका रस निकाल लेंगे या किसी सूती कपड़े में करने के बाद उसका रस निकाल लेंगे। अ, तुलसी का रस हो गया और अदरक का रस हो गया। एक एक चम्मच अदरक का और तुलसी का रस लेंगे और 1 चम्मच शहद लेंगे, इसमें मिला लेंगे आराम से। ये आपका रस तैयार हो जाएगा। तुलसी और अदरक का रस तैयार हो जाएगा, इसमें आप शहद मिलाएंगे और सुबह में इसे खाली पेट 1 चम्मच पी लेंगे। और इसे पीने के बाद आधे घंटे तक आप कुछ खाएंगे नहीं और दोपहर खाना खाने के 1 घंटे बाद इसका इस्तेमाल करें और रात को खाना खाने से पहले इसका इस्तेमाल करें। और इसका इस्तेमाल करने से आपको ये देखो, जो बलगम आपकी छाती में जमा है और जो कानों में दिक्कत है, सर्दी खांसी ज़ुकाम है, इसकी वजह से सर में दर्द रहता है। और ये इस रेमडीज़ का एक फ़ायदा और है, ये आपके पेट के लिए भी बहुत मुफीद है। जैसे आपको गैस्ट्राइटिस प्रॉब्लम रहती है, आपका हाजमा अच्छा नहीं रहता, उसके लिए भी ये बहुत शानदार कारगर इलाज है। और हाथ पैर की उंगली सूज जाना या उनमें दर्द होना, उसमें भी ये बहुत बेहतरीन काम करता है। तो आप इसको घर पर ही बनाएं और इसका फ़ायदा देखें। ये बहुत ही शानदार और यूज़ की हुई रेमेडीज़ है। हमारे जो कुछ पेशेंट आते हैं जो कहते हैं हमें एलोपैथिक दवा नहीं चाहिए, हम अंग्रेजी दवा से परहेज़ करते हैं, कोई ऐसा फार्मूला बता दीजिए जो घर पर ही हम बनाकर उससे इस्तेमाल कर सकें। तो मैं ये फार्मूले इस तरह के बताता रहता हूँ और इससे जो है फ़ायदे भी पहुँचते हैं। और ये रेमेडीज़ मैं इतनी शानदार रेमेडीज़ बता रहा हूँ कि इससे बहुत ही फ़ायदा होता है। आप तभी जान पाएंगे जब इसे यूज़ करेंगे। इसी तरह की कोई टिप्स फिर मैं लेकर आऊँगा, आपका दोस्त डॉक्टर बोरसन साहिब।